वाओ, मम्मी के आने से पहले जल्दी जल्दी खा लेती। पूरा खत्म हो गया। कुछ तो गड़बड़ लग रही है, देखना पड़ेगा। अरे मिष्टी, ये क्या किया तूने? ये तो मम्मी के लिए था, तूने पूरा खत्म कर दिया। भैया ये लो पैसे, मुझे बचाओ। नो। अच्छा ये भी ले लो। अच्छा ठीक है, मैं कुछ करता हूँ, तू टेंशन मत ले। अब देखो मैं मिष्टी को मम्मी से कैसे बचाता हूँ। हाँ चलो ये काफी है, अब घर चलता हूँ। अरे यार मम्मी भी आ रही है। भैया थोड़ा जल्दी करो, मम्मी आ रही है। मैं घर आ गया। अब इसके अंदर थोड़ा पानी डालता हूँ। इसको इसके अंदर डालना पड़ेगा और इसको घुमाना भी पड़ेगा। चलो ये सही है, अब इसको छान लेता हूँ। इसको इसके ऊपर रखकर इसको ऑन कर दूंगा। चलो ये बनकर रेडी है, अब इसको सुखा लेता हूँ। भैया ये सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे ना? हाँ सब लाइक करेंगे, तू टेंशन मत ले। अरे मम्मी आ गई, जल्दी जल्दी हाथ चलाना पड़ेगा। मम्मी तुम कब आई? हम लोग तो सुबह से ही हाँ, पढ़ाई वो कर रहे कल हैं। एग्जाम है ना। बाप रे बहुत भूख लगी है, जल्दी से इसको खा लेती हूँ।